दोस्तों, मैं युवराज फौजदार। आज मैं बताने वाला हूँ आपको अपनी गाड़ियों के बारे में। मेरी गाड़ी का पहला नाम होगा ज़ैन। ज़ैन वो ऐसी कार होगी जिसमें नई टच स्क्रीन, नई बिल्कुल टायर्स, नई बिल्कुल सीट्स बिल्कुल ऐसी होगी कि आप देखते रह जाएंगे। और दोस्तों, टच स्क्रीन को जैसे ही ऑन करेंगे अपनी फिंगर टिप से, तभी वो ऑन हो जाएगी। जैसे ही छुपाया तभी ऑन। जैसे कि मैं दिखाता हूँ, ये देखिए हो गई ऑन। ऐसे ये देखिए ऐसे हो जाएगी आराम से। तो फिर दोस्तों, लाइक दिस वीडियो एंड बेल आइकन दबाइए। ओके, थैंक यू।